सी के उच्चारण सा और का हैं। यदि सी के बाद ई, आई, वाई आए तो सी का उच्चारण सा होगा। जैसे साइक्लोन, तूफान, सर्टिफिकेट, प्रमाण पत्र, फोर्स, शक्ति, राइस, चावल, नीस, भतीजी, सेलिब्रेट, उत्सव मनाना, सर्कल, वृत्त, सिनेमा, चित्रपट, पीस, शांति, सेंचुरी, सदी या शताब्दी। इन सब में सी का उच्चारण स आया है। सी के बाद ए, ओ, यू, के, आर, टी कोई भी लेटर हो तो सी का उच्चारण का होता है। जैसे कॉट, पलंग, कैट, बिल्ली, बैट, बल्ला, काऊ, गाय, कस्टम, रिवाज, लॉक, ताला, कटिंग, काटना, कर्स, श्राप। इन सब में सी का उच्चारण का आया है। सी के बाद ए, ओ, यू, के, आर, टी आएगा तो सी का उच्चारण का होगा। अगर सी के बाद आई, ए या ई, ए आए तो बड़ा श की ध्वनि होती है। जैसे सोशल, सोशल, सी के बाद आई, ए है इसीलिए श की ध्वनि। ओशन, म्यूजिशियन, इन सब में सी के बाद आई, ए या ई, ए आया है तो इसमें श की ध्वनि होगी, श का साउंड आएगा।